बोर्नियो रेन फॉरेस्ट लगभग 20,000 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ ये जंगल अपनी रहस्यमयी और डरावनी कहानियों के लिए मशहूर है। इसे दुनिया का दूसरा सबसे खतरनाक और भयानक जंगल माना जाता है, क्योंकि यहाँ कदम रखते ही इंसान खुद को मौत और जिंदगी के बीच फंसा हुआ पाता है। इस जंगल के अंदर सैकड़ों विचित्र प्रकार के खूंखार जानवर पाए जाते हैं, जिनमें ऐसे जहरीले सांप शामिल हैं जो पलक झपकते ही इंसान की सांसें रोक सकते हैं। यहाँ के पेड़ों पर चुपचाप बैठे जहरीले कीड़े और मकड़ियाँ कभी भी अपने शिकार पर टूट पड़ते हैं। और सबसे खतरनाक बात यह है कि यहाँ पर हर झाड़ी, हर पेड़ और हर छाया के पीछे मौत छुपी होती है। कहा जाता है कि अगर कोई अकेला इंसान इस जंगल में चला जाए तो उसका जिंदा वापस आना लगभग नामुमकिन होता है, क्योंकि यहाँ के अंधेरे में छिपे खूंखार जानवर इंसान को पलक झपकते ही निगल सकते हैं।